एक चम्मच को बोतल के मुंह में डालें। इस तरह सोया सॉस डालने पर यह नहीं बिखरेगा। 2, यदि पाइप में जगह इतनी छोटी है कि आपका हाथ फिट नहीं हो पाता तो एक छड़ पर 2 नट्स लगाएं। वो नट्स के साथ एक स्क्रू को सुरक्षित करें और फिर इसे पाइप में डालकर स्क्रू को आसानी से कसने के लिए। 3, पाइप जोड़ को ब्लो टॉर्च से गर्म करें, फिर पाइप डालें और कुछ ठंडा पानी डालकर इसे ठंडा करें। पाइप हटाने के बाद इसे कुछ वाटरप्रूफ टेप के साथ लपेट दें ताकि कनेक्शन पूरा हो सके। 4, कपड़ों के लिए उपयोग की गई थैलियों को मत फेंकें। बैग को आधा मोड़ें, मोड़ के स्थान पर एक छोटा सा कट लगाएं, फिर कपड़े अंदर डालें और उन्हें व्यवस्थित करें। आपने एक धूल रोधी बैग बनाया है। 5, पुरानी कपड़े की हैंगर से एक तार का टुकड़ा काटें, इसे टेप के माध्यम से थ्रेड करें और इसे घुमा दें। जब टेप का उपयोग करें तो इसे जल्दी से काट सकते हैं। देखो, जब आप इस तरह से वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब करके रीमिक्स पर जाओगे, उसके बाद 3 सेकंड तक यूज दिस साउंड को दबाए रखोगे तो एक मैजिक देखने को मिलेगा।